अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुभान और आप देख रहे हैं बावलपुर बर्ड्स। आज हमारी वीडियो का टॉपिक है बर्ड्स के नज़ले की वजूहात और इसका इलाज। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो का आप सब लोगों को नोटिफिकेशन मिल सकें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सर्दी का मौसम अपने साथ तब्दीली लाता है, लेकिन मौसम सर्द होने की वजह से कई बीमारियां भी हमलावर हो जाती हैं। जैसे ही मौसम तब्दील होता है, बर्ड्स पर असरअंदाज होता है। खास तौर पर सर्दी में बर्ड्स का ढीला हो जाना, सुस्त हो जाना, एक जगह बैठे रहना, ये सब शौकीन के लिए परेशानी का बाइस बनता है। आज हम सर्दी की वजह से आने वाली बीमारी नज़ला ज़ुकाम की वजूहात और इसका इलाज बताएंगे। मैं आपको वजूहात बताऊंगा। बर्ड्स को ठंडी हवा का लगना, मौसम का ज़्यादा सर्द होना, रात का पड़ा हुआ ठंडा पानी, सर्दी में स्प्राउट का ज़्यादा इस्तेमाल करना, ये हैं इसकी सब वजूहात। अब मैं आपको इस बीमारी की अलामात बताऊंगा, मतलब कि निशानियाँ। नाक से पानी का बहना, नाक का बंद हो जाना, नाक के करीब बालों का घिर जाना या गंदा हो जाना, मुंह खोलकर सांस लेना, केद से मुंह को रगड़ना, सर को बार बार झटकाना मतलब झटके देना। बीमारी की एहतियात ये है कि केज को सर्दी से बचाएं, शापर वगैरह से केज को ढांप दें, रात को पानी निकाल दें, सुबह नीम गर्म पानी रखें, रात को पड़ा हुआ फल या सब्जी निकाल दें। ये है इस बीमारी की एहतियात। इस बीमारी के इलाज के लिए मैं आपको 3 सिरप बताऊंगा। पहला एरिनेक, दूसरा टैक्सीलेक्स, तीसरा एथ्रोसीन। इनमें से कोई भी आप सिरप लेकर एक ढक्कन आधा लीटर पानी में डालकर इस्तेमाल करवाएं। यह है इसका इलाज। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।